जी। अच्छा, तो हमारी वीडियो कब से देखी आपने? मैं तुम्हारी वीडियो कम से कम 3 साल से फॉलो कर रहा हूँ। 3 साल से? जी। और 3 साल पहले कौन आए? 3 साल पहले मैंने कि अब बहुत तरह की जगह गया तो विश्वास ना हो गया। अच्छा, अच्छा, मैंने अच्छा। बहुत जगह मेरठ जहाँ भी बता दिया, मेरठ, हरिद्वार, हाँ, हाँ। तुम्हारा मध्य प्रदेश, और? राजस्थान एक, हाँ, वहाँ हाँ। भी गया मैं। वो दिल्ली? दिल्ली नहीं गया। अच्छा, दिल्ली ना गई। दिल्ली नहीं गया। और जगह-जगह भागे फिरे? जगह जगह जहाँ मैं जिसने बताया? जितना बता दिया। हाँ, तो ये 3 साल से आप विश्वास नहीं कर रही थी? हाँ। 3 साल से अपनी वीडियो फॉलो कर रहे थे, मगर विश्वास ना करे। जब वीडियो ज़्यादा पहुँच गई, हाँ फिर उन्होंने कहा कहीं न कहीं तो कुछ ना कुछ हाँ तो ठीक कुछ, हो हाँ सकता है, ठीक है। कुछ ना कुछ, है ना? हाँ जी। ऐसा नहीं है कि हर आदमी झूठ बोले। झूठ बोलेगा। उसी कैटेगरी में तुम आ गए हो। जी। अब झूठ सच तुम बोलना। नहीं, ये बता, डॉक्टर ने पहले क्या-क्या बताया तुम्हें, वो बताओ पहले, जो तुम बता रहे हो मुझे। डॉक्टर ने मेरी एमआरआई करी, मैंने आपको वो दिखाई हाँ, नहीं हाँ, क्योंकि तो उसमें बताई कि गैप आया हुआ है और खिंचाव है, नस ब्लॉक हो रही है, नीचे झुकना नहीं है, बिगड़ता क्या कि लेटना है, हाँ, हाँ। कोई ऐसी चीज़ नहीं खानी, ठंडी गर्म जो वैसे बाय की, जी, ठीक और है। झुकना है ही ना ठीक है। बिल्कुल भी। तो मैं तो सीधा सीधा चले कर रहा हूँ ऐसो, मैं अकड़ को शरीर मेरा मैं मूवमेंट उधर भी नहीं कर दिखा रहा। दूँ, उधर भी दिखा दूँ। मैं कोई मूवमेंट ना करे ज़्यादा, बस सीधा उठो और अपना पैर वैसे पकड़े, जीने से उतरो और अपने सीधे ही रह गए। सीधे रह करते। अच्छा, मैंने मुड़ने की जो कहा था, तुम जो घर में अंदर डर इतना के मैं नमू कहते हाँ, हैं? मन कति और ज़्यादा हो जाए। अच्छा, अच्छा। अब उसको शरीर मेरा जब एक्सरसाइज ना करेगा, आदमी मूवमेंट नहीं करेगा, तब शरीर तो अकड़ेगा ही। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अब बहुत अकड़ा अच्छा, हुआ। थोड़ा सा तुम नम के, अब मैं डरी हूँ। तुम जो कह रहे बार बार नमक के ना, डॉक्टर ने मैंने कर दिया है। अच्छा, नीचे तक नम जाओ, नीचे तक नम जाओ। ये लो। पूरे नम गए, ठीक है? और बैठने को मैंने कर दी नीचे? जब तुमसे पहले तो यहाँ तक आया बस। अच्छा, अच्छा, यहाँ तक आता था। हाँ, अच्छा, ये बता, नमने की मैंने कर दी डॉक्टर ने? मैंने कर दी। बैठने की? कोई सामान उठाने को मैंने, बैठने को मैंने। बैठना, बैठ जाओ। अब तो अब बैठ इतना जाओ। बैठ जाऊँ? पहले ऐसे बैठ पाते? नहीं, पूरा बैठे जैसे बैठ जाते, बैठ जाओगे? हाँ, बैठ जाऊँ। हाँ, हाँ, हाँ। तो ठीक है, आ जाओ। अब तुम बैठोगे भी और वजन भी उठाना, कोई परेशानी नहीं है। और नमोगे ना, नमोगे तो काम कैसे करो? काम कौन करेगा? वही ये बताओ। तो। मतलब रोजगार खत्म हो जाएगा ऐसे तो तुम्हारा। और बिल्कुल। सीधे के सीधे हो जाएगा, स्पॉन्डिलाइटिस का शिकार हो जाओगे तुम। हाँ, वही और तो। ये हुई गई तुम्हारी कमर, हार्ड हो गई थी कमर। हाँ, और ये बता, कुछ ये दिमाग हल्का, हाथ हाँ, हल्के, ये बिल्कुल ये शरीर हल्का हुआ कुछ? हल्का लग रहा है अब। हल्का लग रहा है, बढ़िया लग रहा है, तो आप बिल्कुल। खुश हैं? बिल्कुल जी। बस तो उन्हें राय दो, जिन्हें तुम्हें डॉक्टर ने राय नहीं, दी है, उन्हें तुम राय दो। राय तो मैं दे दूंगा। मेरे पास तो इतने, मेरे गांव में इतने पेशेंट हैं इस चीज़ के, वो मुझसे कहते हैं कि पहले तू सही हो जा, फिर हम लोग चलेंगे तेरे और उन्हें साथ। नबने बमने की राय दे दो थोड़ी सी, जो लोग कहते हैं जो नमने मना कर जो तुम्हें राय नहीं, देंगे। नवो खूब नवो, डॉक्टर साहब ने बढ़िया है, ट्रीटमेंट कराओ अपना, आए कि मुझे विश्वास में सही हो जाऊंगा, और सही होगा 50% तो। हाँ। और ये बता, हमको खाने पीने में रोक तो नहीं लगा रही? नहीं, खाने पीने में कोई रोक नहीं है। हाँ, हाँ। कोई देखो, कुछ भी देखो खाओ, सुनो, कुछ। आप नवें, वजन उठाएं, कूदें और दौड़ें, जो भी अपनी एक्सरसाइज वो मर्जी चाहे वो करें। कोई भी परेशानी है, कोई नर्व खुलती है, कोई डिस्क खुलती है, कोई भी तुम्हारे पैरों की नसों में दर्द आता है, कहीं भी कोई परेशानी आती है, वो हमें है। उसका आप टेंशन नहीं लें। तुम्हारे ज़्यादा से ज़्यादा तुम नमोगे, दौड़ोगे, भागोगे, कूदे, कोई नसी तो दर्द कर जाएगी तुम्हारी, कोई हड्डी तो दर्द कर जाएगी। उसके लिए हमें, ठीक आप है गिर भी जाएँ, घुटने में चोट मार लें, फिर भी हम दर्द बंद कर देंगे। और बताओ। ठीक है डॉक्टर साहब। हाँ, ऊपर वाला ना करे क्या, गिरे हो तो हमारे। हाँ, हाँ, वो तो कहने की हाँ। बात है। तो इसमें किसी ने ऑपरेशन नहीं बोला तुम्हारा? नहीं। नहीं, ऑपरेशन तो मैंने बोला नहीं है, चेक भी नहीं करवाया, बस एक एमआरआई करवाई, उसके बाद मैंने छोड़ दिया। छोड़ दिया, उन्होंने देखा फिर मैंने जाएगा। 2-3 साल गया लगातार, जिसने जो बता दी, फिर मैंने जान ही छोड़ दिया। मैंने कि अब अच्छा। सही हो ना हो। तो यहाँ तुमने 3 साल देख देख के हाँ। यहाँ विश्वास किया। फिर तो विश्वास। कोई जब 3 साल से तुमने देख रहे, तो उन्हें ये बताओ कि आप मेरी तरह 3 साल ना देखें। हाँ, मेरे तरह 3 साल नहीं देखा, तुरंत देखते ही पहली वीडियो पे आ जाएं और इलाज कराएं। अलीगढ़ यूपी, क्वारसी चौराहा, चौधरी फैमिली ढाबे के बराबर। व्हाट्सएप पे आप व्हाट्सएप पे हेलो हाय कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे हेलो हाय कर सकते हैं। और क्या नाम, व्हाट्सएप पे सारी डिटेल आ जाएगी। व्हाट्सएप पे हेलो हाय करेंगे, स्क्रीन पे नंबर आएगा, व्हाट्सएप पे हेलो हाय करेंगे तो आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। और आप वीडियो देख के आ सकते हैं। सर्वाइकल हो, माइग्रेन हो, कोई डिस्क ब्लॉक हो रही हो, थायराइड हो, ब्लड प्रेशर हो, गठिया हो, वेरिकोस वेन्स हो, या चक्कर आते हो, और या आपको मिर्गी दौरे आते हैं, इसका हमारे पास इलाज है। और चाहे घुटनों में दर्द हो, कहीं भी बॉडी में कोई भी तकलीफ हो, हम ठीक कर देते हैं। ठीक है, हमारा वीडियो बढ़िया से जो मर्जी चाहे वो करें। वीडियो बनाने का मकसद ये था कि लोग आपके यहाँ झुकना बंद कर देते हैं। अगर तुम 3 साल का नाम ना लेते ना, तो मैं